वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ठेकेदार गुलाम मुस्तफ़ा प्लम्बर माई यूट्यूब चैनल जिस तरह जान दो। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हम कल एक नया काम लिया था, उस पर आज खुदाई वगैरह की है। ठीक है, सीवरेज डालने लगे, मिट्टी बहुत ज़्यादा गीली है। ठीक है, तराई लगी हुई है। इसके दो वाशरूम है, एक ये वाशरूम है, एक सीढ़ियों के नीचे। तो वेंटिलेशन इन्होंने जो दिए हैं वो बहुत कम है, छोटे हैं। इधर मेन होल बना के सीधा बाहर निकाल देना। ठीक है, पहले मैं इधर से निकालने लगा था तो इधर हौदी देनी थी। ये टीवी लॉन है, ये किचन है, ये किचन का वेंटिलेशन है। इसका मैंने बोला था कि निकाल के ना इधर लेके आता हूँ। इधर मेन होल दे के सीधा वो बाइक के पास चला जाएगा, पौड़ी के साथ जो सीढ़ी है उसके साथ जाके बाहर निकल जाएगा। कोने पे ही घट रहा है, लेकिन गिराज इसका जो है ना वो ज़्यादा डाउन है। तो मैंने कहा सीवरेज का बेड़ा गर्क हो जाना है, 2 पैप एक्स्ट्रा लगने हैं। मैंने कहा इसको बाहर ही ले जाते हैं। ठीक है, और दूसरा जो वाशरूम है ये सीढ़ी के नीचे है, ये वाला। एक इधर खुरा बनना है, ये सीधा इधर आ जाएगा। इधर आके इसको डाउन करेंगे, डाउन करके ना तो यहाँ पे इसका मेन हॉल है इस जगह पे, तो इस मेन हॉल में डाल देना। ठीक है, मुझे इस स्टोन की ये बहुत अच्छी चीज़ पसंद आई है कि ये देखो दो जो प्लाट है ना उनके साथ साथ ही घट रहे हैं। एक ये खड़ा, एक वो खड़ा, तकरीबन 40 फुट के वाई पे हैं गटर दोनों साइडों पे, 40-40 के। तो इससे जो सबसे ज़्यादा बेनिफिट होता है ये इस चीज़ का होता है कि उस साइड वाला सीवरेज उधर डल जाता है, दूसरी साइड वाला उधर, सड़क नहीं क्रॉस करनी पड़ती। कल को ऊपर से कोई वज़न वगैरह गुजरे ना तो सड़क जो है ना उसका कोई मसला नहीं बनता। ये इसका गटर दूसरा इधर है कोने पे, ये सीधा इसमें आके इंटर हो जाएगा। ठीक है, ये आके इसमें इंटर हो जाएगा। तो ये हमारा नया काम है। 2 वाशरूम है, एक किचन है। तो इसकी 50,000 रुपया मजदूरी है, फुल तैयार। एसी की ड्रेनें डालनी है, 3 एसी हैं, उनकी ड्रेनें हैं। ठीक है, तो इसको पानी चालू करके टैंकी वगैरह जो है ना मुकम्मल वो तैयार करके हमने देना है। तो इसकी 50,000 रुपये हमने लेबर ली है। अच्छे काम के अच्छे पैसे होते हैं। ठीक हो गया। अगर काम पसंद आए तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो जो सीवरेज मैं डाल रहा हूँ वो मैं डाल रहा हूँ पॉपुलर कंड्यूट का, और जो पीपीआर लगा रहा हूँ वो आदम जी की लगा रहा हूँ। उनके पास थोड़ा बजट कम था, अगर पॉपुलर का पीपीआर लेते तो ये बना है तकरीबन 2 लाख के राउंड बाउंड सामान, 190 का 2 लाख ही हो गया। अगर पॉपुलर का लेते तो वो 3, सवा 3, 3.5 के करीब चला जाना था। जो नाली 700 रुपये की थी पॉपुलर की, अब वो 1000 की हो गई है। 32 की नाली जो है वो 2000 रुपये की हो गई है। 10% जो है ना रेट बढ़ गए। ठीक हो गया। तो इस वजह से आदम जी डाला। आदम जी भी बहुत अच्छी कंपनी है पीपीआर। पहले मैं यही यूज़ करता था, जब से ये पॉपुलर आया तो फिर वो लगाना शुरू कर दिया। ठीक है, तो जो चीज़ अच्छी हो उसको अच्छा कहना चाहिए। ये पॉपुलर से भी जो इसका ज्वाइंट हम लगाते हैं ना, ये माशाल्लाह पॉपुलर से भी अच्छा लगता है, यानी कि इसकी ग्रिप ऐसी बनती है। ठीक हो गया। तो इंशाल्लाह ये कंप्लीट करते हैं, आपको दिखाते हैं। खुदाई वगैरह हो गई है, मिट्टी जो है ना वो ज़्यादा नरम थी, तो वो लड़का जो है वो उसकी कुटाई कर रहा है। ठीक है, ऊपर से दुरमड़ के साथ। ठीक हो गया। तो इजाज़त दें, इंशाल्लाह नई वीडियो लेके जल्दी हाज़िर होंगे। ये हमारा पीवीसी का पीटरा वगैरह है, जो फ्लैश है उसके नीचे चीनी का, बाकी सारे पीवीसी पीटरा आप लगाने। एक कमोड है वाशरूम में। ठीक हो गया। तो इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ठेकेदार गुलाम मुस्तफ़ा प्लम्बर माई यूट्यूब चैनल जिस तरह तुसी जानते हो। ते मुल्तान बाईपास कह लो, लाहौर बाईपास कह लो, उत्थे काम लिया 5 मरले का। एक किचन, 2 वाशरूम, तो यह किचन का पीटरा पे, उरला धोने वाला फर्श का, परला किचन का पीटरा पे। उनके नाल उत्थे टी कनैक्ट करके परा ले जा के ते इन्होंने एक वेंटिलेशन किचन दे विच दिता है। ठीक है,
ਇਹਦਾ ਪਾਣੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੱਢਣਾ। ਦੂਸਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਜ਼ੇਦਾਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾਵਾਂ, ਮਿਸਤਰੀ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਵੇਖ ਲਓ। ਇਹ ਉਹਨੇ ਚੁਣਾਈ ਲਾਈ, ਅਸੀਂ ਆ ਥੱਲੇ ਮਿੱਟੀ ਕੁਟਾਈ ਕੀਤੀ, ਇੰਨੀ ਪੋਲੀ ਆਈ। ਆ ਚੈੱਕ ਕਰੋ, ਦੀਵਾਰ ਜਗ੍ਹਾ ਛੱਡ ਗਈ। ਹੈਲੋ, ਇਹ ਹਜੇ ਮਕਾਨ ਬਣਿਆ ਨਹੀਂ, ਇੰਨੀ ਮਿੱਟੀ ਪੋਲੀ ਏ। ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਦੁਰਮਟ ਨਾਲ ਦੀ ਕੁਟਾਈ ਕੀਤੀ, ਕਮ ਸੇ ਕਮ 10 ਇੰਚ ਇਹ ਮਿੱਟੀ ਥੱਲੇ ਪ੍ਰੈਸ ਹੋ ਗਈ। ਇੰਨੀ ਮਿੱਟੀ ਗਿੱਲੀ ਸੀਗੀ, 72 ਵਾਲੀ ਨਰਮ ਸੀਗੀ ਮਿੱਟੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਯਾਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਾਇਆ ਕਰੋ ਨਾ, ਕਿਸੇ ਚਾਹੀਦੇ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਕੰਮ ਕਰਵਾਇਆ ਕਰੋ। ਪਰਲੀ ਸਾਈਡ ਦਾ ਸੀਵਰੇਜ ਸਾਡਾ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ, ਤੇ ਅਸੀਂ 2 ਦਿਨ ਛੁੱਟੀ ਦੇ ਸੀ ਅੱਗੇ ਹੋਰ ਕੰਮ ਤੇ। ਅੱਜ ਦੁਬਾਰਾ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਤੇ ਅੱਜ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਕਿਚਨ ਵੀ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਨਾ, ਤੇ ਉਹ ਸੀੜੀਆਂ ਵਾਲਾ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਵੀ। ਟੋਟੇ ਛੋਟੇ ਤਿਆਰ ਹੋਏ ਪਏ ਨੇ, ਮਾਲ ਤਿਆਰ ਹੋਇਆ ਪਿਆ, ਪਾਉਣ ਲੱਗੇ ਆ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾ ਕੇ ਵਿਖਾਉਂਦੇ ਆ। ਬਾਕੀ ਕੰਮ ਪਸੰਦ ਆਵੇ ਚੈਨਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ, ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਕਮੈਂਟ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕੀਤਾ ਕਰੋ, ਕਿ ਯਾਰ ਸਾਡੀ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਹੋ ਜਾਂਦੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਲੈ ਕੇ ਜਲਦੀ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਵਰਹਿਮਤੁல்லாਹਿ ਵਬਰਕਾਤੁਹੂ। ਕਿਸੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਸਾਹੀਵਾਲ ਸਿਟੀ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਵਾਉਣਾ ਹੋਵੇ, ਸਾਡਾ ਨੰਬਰ ਹੈ 0322 70 92 799। ਬਾਕੀ ਆਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਦੋਸਤ ਕਿਸੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ, ਪਲੰਬਰ ਦੇ ਲੀਕੇਜ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ, ਨਵਾਂ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮਸ਼ਵਰਾ ਲੈ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਕੋਈ ਫੀਸ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਫ੍ਰੀ, ਸਿਰਫ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਵਾਸਤੇ। ਠੀਕ ਹੈ।